देखिए गाइज, ये भाई मुझे जानते नहीं है और यहाँ से जा रहे थे और ये हेल्प कराने के लिए आके बोल रहे आप पेड़ लगा रहे हो, मैं भी साथ में पेड़ लगाऊंगा। तो हाँ भाई, इस तरह जुड़ते हैं मेरे से लोग। भाई अपना नाम बता दो। आशीष नाम है भाई मेरा। आशीष नाम। भाई आपके नाम का आशीष भी नाम एक है। पेड़ लगा दूंगा मैं, अरे ठीक है? मैं तो चाह रहा हूँ भाई कि मेरे नाम का ना लगे, है, फिर भी इस प्रकृति के नेचर के हिसाब से एक पेड़ लगे। बिल्कुल भाई बिल्कुल। चश्मा। देखिए गाइस, इस भाई को कुदाल चलाना भी नहीं आता था, पर फिर भी इस भाई ने मेरी मदद करी और मेरे साथ में एक गड्ढा खोदा, जिसमें हम दोनों ने मिलकर साथ में एक पेड़ लगाया। तो गाइस, आप लोग भी मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस भाई की तरह, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके।